નમસ્કાર ગુજરાત મનોમંથન 9 માં આપનું સ્વાગત છે હવે જોઈએ આજના સમાચાર સુરતમાં ઇકરા ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટ દ્વારા ધોરણ દસ અને બારના પાસ થયેલા વિદ્યાર્થીઓ માટે કારકિર્દી માર્ગદર્શન સેમિનારનું આયોજન રાણી તળાવ ખાતે આવેલી દરજીની વાડીમાં કરવામાં આવ્યું જેમાં બસ્સોથી વધારે વિદ્યાર્થીઓ હાજર રહ્યા હતા અને કાર્યક્રમનો લાભ લીધો હતો ઇકરા ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટ દ્વારા આયોજિત કાર્યક્રમના મુખ્ય વક્તા તેમજ મુખ્ય મહેમાન તરીકે ગોલ્ડ મેડાલિસ્ટ સોયબ અન્સારી મૌલાના અબ્દુલ અઝીઝ ફલા સાહેબ તેમજ ડોક્ટર એઝાઝ આઈ પઠાણ સાહેબ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા તેની સાથે જ સુરત શહેરના મહાનુભાવો પણ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા અને બાળકોને માર્ગદર્શન પૂરું પાડ્યું હતું સમગ્ર કાર્યક્રમમાં કરાચેરી ટેબલ ટ્રસ્ટની સમગ્ર ટીમ દ્વારા આઝાદ મહેનત કરવામાં આવી હતી અને કાર્યક્રમને સફળ બનાવ્યો હતો સમગ્ર કાર્યક્રમમાં હાજર બાળકોને ભવિષ્યમાં પોતાની કારકિર્દી કઈ રીતે બનાવી અને દેશનું તથા પોતાનું નામ કઈ રીતે રોશન કરવું તે માટે યોગ્ય માર્ગદર્શન આપ્યું હતું અને કાર્યક્રમના અંતમાં રાષ્ટ્રગીત સાથે કાર્યક્રમનું સમાપન કરવામાં આવ્યું રિપોર્ટર નૈતિક રેશમવાળા સુરત જી સલામ અલેકુમ મેં શોએબ અંસારી आज इस प्रोग्राम में इकरा चैरिटेबल का जो करियर काउंसलिंग का प्रोग्राम था इसमें मुख्य मेहमान और स्पीकर की तरह मुझे बुलाया गया था सबसे पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशन uh, करना चाहूँगा एस और जी के ऑल सक्सेसफुल कैंडिडेट्स को बहुत अच्छा रिजल्ट रहा बच्चों का इस साल और उनको रिजल्ट आने के बाद जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी कि करियर के अंदर किस तरह से आगे बढ़े उसका सचोट मार्गदर्शन और उसको रास्ता दिखाने के लिए इकरा ने जो पहल अपनाई सबसे पहला प्रोग्राम जहाँ तक मैं मानता हूँ सूरत के अंदर रिजल्ट आने के बाद इकरा चैरिटेबल ट्रस्ट की जानब से रखा गया था जो कि बहुत सक्सेसफुल रहा बहुत कामयाब रहा इतना कि हॉल के अंदर बच्चों को बैठने के लिए भी जगह नहीं थी यहाँ पे बच्चों ने इंटरेस्ट दिखाया कि कॉम के अंदर एजुकेशन को लेकर कितनी बेदारी है ये इस बात का सबूत था और मैं बच्चों को खास करके मैसेज देना चाहूँगा कि आप अपने करियर में आगे बढ़े आपको जहाँ कहीं भी आपको करियर के अंदर जरूरत है हमारे गाइडेंस की जरूरत है आपको हमारी रहबरी की जरूरत है तो इकरा भी आपके साथ खड़ा है हम भी आपके साथ खड़े हैं और तमाम जितने भी ट्रस्ट है ये आपको मदद के लिए हमेशा आगे है। मेरा नाम अन गुजराती है इकरा चैरिटेबल ट्रस्ट का मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ और आज यहाँ दसवीं और बारहवीं के बच्चों के लिए मार्गदर्शन सेमिनार रखा गया था कितने बच्चे यहाँ थे? आज यहाँ तकरीबन ढाई के ऊपर बच्चे थे और उनके साथ उनके पेरेंट्स थे और दूसरे हमारे सूरत शहर के सामाजिक कार्यकर्ता टोटल मिलाकर तकरीबन 600 के करीब लोग थे यहाँ प्रोग्राम में कौन कौन उपस्थित रहे थे मार्गदर्शन देने के लिए हमारे इंजीनियर सोहेब अंसारी साहब थे मोहम्मद पटेल साहब थे एजाज़ पठान साहब थे अनिल प्रोफेसर हनीफ दाल चावल साहब थे और हमारे मौलाना फलाही साहब थे जो वलसाड़ से आए थे क्या मैसेज आप बच्चों को देंगे? बच्चों को हमारा यही मैसेज है कि एजुकेशन का वक्त है एजुकेशन के बिना आज की दुनिया के अंदर कोई तरक्की नहीं किया जा सकता जैसे कि अंदर हमारे राष्ट्र निर्माता बंधारण के गढ़वैया डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर साहब ने कहा था कि अगर तुम अपने फैमिली की गरीबी को दूर करना चाहते हो तो एक ही रास्ता है वो है एजुकेशन तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर हमारी समाज के हमारे कौम की गरीबी और गुरबत को दूर करना है हमें तो हमारे बच्चों को एजुकेशन हासिल करना